इमरान खान इस तकरीब में मौजूद है रावलपिनी रिंग रोड मनसूबे का आज संघ बुनियाद रखा जाएगा रावलपिनी रिंग रोड अड़तीस आशारिया तीन किलोमीटर तवील और छह लाख बिस्मिल الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورحمة رأيت الناس يدخلون في دين سيدخلون يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إن रावलपिंडी पिंडी रिंग रोग मनसूबे के संग बुनियाद की तकरीब वजी अजम इमरान खान तकरीब में मौजूद हैं तिलावत कलाम पाक से तकरीब का आगाज की तकरीब का बाकायदा आगाज हो चुका है तलावत कुरान पाक की सादत हासिल कर रहे थे कारी अब्दुल बासित साहब मोजिस हाजरीन महफल माजी में ना अहलियों की बदौलत बड़े पैमाने पर अवामी तरक्याती मनसूबे तातुल का शिकार रहे जिनका खमियाजा आवाम को भुगतना पड़ा और वतन अजीज पाकिस्तान को मनो कर्जों तले दबकर एक कठिन माशी पसमानदगी के दौर का सामना करना पड़ा हमारी खुशकिस्मती कि हमें क़ायद के हकीकी पाकिस्तान की ताबीर एक ऐसे लीडर की सूरत मैसर आई जिसने इन नामसाइद हालात में विरसे में पाई डूबती हुई मुल्क मीशत को संभाला और मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया और मुल्क की मीशत को बहाल करते हुए तरक्की की राह को हमवार किया पाकिस्तान तहरीक की तारीख़ सास तरक्याती कामयाबियों में एक तारीखी कामयाबी रावलपिंडी रिंग रोड मनसूबे का संग बुनियाद भी है जो गुजशत कई बरसों से सबका हुकूमतों की नााहलियों की भेंट चढ़ा और तातुल का शिकार रहा आज मोटरवे वे ठलियाँ के मकाम पर यह खसूस तकरीब रावलपिंडी रिंग रोड के शानदार अफ्त के हवाले से मुनदद की जा रही है पंजाब के अहम तरीन शहर रावलपिंडी में गुजशत बरसों से जेर अल्तवा रिंग रोड मनसूबे पर अमल दर आमद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक इनकलाबी कदम है वजे अजम इमरान खान साहब के विजन के मुताबिक रिंग रोड मनसूबा रावलपिंडी शहर की तरक्की के लिए एक नए उफक तय करेगा और ये जनूब मगरबी सिमत में शहर की तरक्की के लिए अहम अंसर होगा पीटीआई के केतदार में आते ही इस मंसूबे पर तेज़ी से काम का आगाज़ किया गया है और रिंग रोड मंसूबे के तरक्याती अमूर को मद्देनजर नजर रखते हुए वसी पैमाने पर तब्दीलियां लाकर इसे आलमी स्टैंडर्ड के मुताबिक तैयार किया जाएगा जो रावलपिंडी इस्लामाबाद की तरक्की के लिए संगे मील साबित होगा हम हकमत पाकिस्तान के रावलपिंडी में तरक्याती अमूर की इस तारीख सास काविश को सराहते हुए आज की तकरीब का आगाज करते हैं मोजिस हाजरीने महफिल आज की खसूसी तकरीब में वतन अजीज की कामयाब मोजस मेहमान शख्सियात हमारे माबे मौजूद हैं जिनकी आमद ने तकरीब के जोश और वलवले में मजीद इजाफा कर दिया है तकरीब में शिरकत फरमाने वाली अवामी सियासी हलकों से कामयाब सियासी शख्सियात इंतजामी इदारों की सरबराही के अमूर सर अंजाम देने वाली काबिल मेहमान शख्सियात के अलावा रावलपिंडी चैम्बर ऑफ कामर्स के मोजस मेहमानों को आज की तकरीब में खुश आमदी कहते हैं बहुत शुक्रिया आप सबकी आमद का हाजरीन महफिल आज की इस इनकलाबी तकरीब में शरीक खिता रावलपिंडी से एक मोजिज मेहमान शख्सियत जो गुज्ता पैंतीस बरसों से सियासी अवामी खिदम को कामयाबी से सरंजाम दे रहे हैं अपने हलके में आवाम को एक ही लड़ी में इकट्ठा रखते हुए अवामी इज़्ज़त नफ्स के निगहबान सियासत को इबादत समझने वाली तकबर से पाक शख्सियत फेडरल मिनिस्टर ऑफ़ एविएशन मोहतरम ग़ुलाम सरवर खान साहब से गुजारिश करती हूँ कि तशरीफ लाएं और आज की तकरीब की मुनासबत से अपने नादिर ख्याल का इजहार करें बसमिल्लाखमान रखी आज की तकरीब के मेहमान खसूस इज़्ज़त मवाब वजम पाकिस्तान जनाब इमरान ख़ान साहब वजी अल पंजाब जनाब स्स्मान बुजार साहब ऑनरेबल फेडरल और प्रोवेन्शल कोलीग्स ऑनरेबल पार्लियामेंटेरियंस पार्लियामेंटेरियनस ख़वातिनलाका असलमकम सर आज का दिन मेरे लिए मेरे हल्के के लिए मेरे जिले के लिए और बिलखसूस मेरे मुल्क के लिए नाती अहमियत कामिल दिन है नायती खुशियों भरा दिन है और ये खुशी इस बात की कि पिंडी इस्लामाबाद दो कैपिटल सिटीज बड़े शहर छोटे छोटे शहरों में बाईपास बना दिए गए थे गुजरात का बाईपास है गुजरावाला का बाईपास है लाहौर रिंग रोड है लेकिन पैंतीस सालों से पैंतीस सालों का हवाला दिया गया तो मैं भी पैंतीस सालों की बात करूंगा कि तीन तीन बार वज़ारत वजारतमाजॉ करने वाले दोनों बड़ी पार्टियाँ और छः छः बार वजारत आला सुबह पंजाब सबसे बड़े सूबे की वजारत आला इन्जॉय करने वाली पार्टी पिंडी इस्लामाबाद को ये तोहफ़ा नहीं दे सकी जो तहफ़ा आज आप देने जा रहे हैं मैं इस पर अपने कायद का शुक्रगुजार भी हूँ खराज तहसिन भी पेश करता हूँ और उम्मीद करता हूँ कि इन शह जो इस मनसूबे की अफ़ादियत है अफ़ादियत किस तरह है ये भी मैं थोड़ा कहना चाहूँगा कि फ़िलहाल रिंग रोड रावल पिंडी के नाम पे 38 एट किलोमीटर्स बाँट स्टार्टिंग पॉइंट है और ठलियाँ एंड पॉइंट है सर एक तो मुझे बताते हुए ये भी खुशी हो रही है कि ये दोनों मेरी कॉन्स्टिटेंसीज को कनेक्ट करता है जी एन ए फिफ्टी नाइन और सिक्सटी थ्री को और दूसरी बात भी बताता चलूँ जब मैं पहले इलेक्शन में इस इलाके में आया था तो कुछ जीपेबल रोड भी नहीं था मैं घोड़ियों पे कंपेन करने आया था आज यहाँ एम वन भी है एम टू भी है इस्लामाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट भी है सी पैक का स्टार्टिंग पॉइंट भी यहाँ हकला वो भी मेरी कॉन्स्टिचुंसी के अंदर है और ये पाकिस्तान की शहरक बनने जा रहा है ये रिंग रोड ये भी इन शट्टा मनसूबा है कौमी नोयत का तो ये इलाकई नोयीत का मनसूबा नहीं है ये कौमी नोयीय का मनसूबा है लेकिन इसमें जो थोड़ी सी मैंने महसूस की है डिस्क्रिपेंसीज एक तो ठलिया के मुकाम पर जहा ट्रैफिक मर्ज होगी रिंग रोड की मोटरवे एम टू पे आगे जा के एम वन तो दोनों मोटरवेस की एग्जिस्टिंग लेन्स ये ट्रैफिक लोड बर्दाश्त नहीं कर सकेंगी इसके लिए वन वन लेन दोनों साइडों पे एडिशनल लेन्स की मंजूरी आपको देनी होगी मेहरबानी आपको करनी होगी और दूसरी इसकी अफादियत तब बनती है फिलहाल तो जैसे मैं कह रहा हूँ कि दो हल्कों को मिला रही है हम चाहते हैं कि आगे तीन हल्के भी मिलें इस्लामाबाद के तीन हल्के भी मिलें मेरा बिल्कुल एडजेंट स्टार्टिंग पॉइंट बाई इसद उमर का हल्का उधर से इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पर काम शुरू हो चुका है संगजानी से इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे पर काम शुरू हो चुका है एन फाइव संगजानी और एम वन इन दोनों के दरमियान तीन किलोमीटर फासला है इन तीन किलोमीटर्स में 1.3 किलोमीटर इस्लामाबाद की यह दूध है और 1.7 किलोमीटर पंजाब की यह दूध है वो तीन किलोमीटर पोर्शन अगर बन जाए N5 और M1 आपस में कनेक्ट हो जाए तो ये रिंग रोड पिंडी और इस्लामाबाद का फिलहाल ये रिंग रोड पिंडी का है तो तीन किलोमीटर सड़क तो कोई इतनी बड़ी बात नहीं तो तीन किलोमीटर सड़क देने से ये इस्लामाबाद की तीनों कॉन्सिक्वेंस भी असद भाई कनेक्ट हो सकती हैं और ये बात यहाँ भी नहीं रुकनी चाहिए इसे बारह कौ से आगे कलर तक इस लूप को भी मुकम्मल करना चाहिए तो सही महीनों में इसकी अफादियत तब होगी रिंग रोड ये तब कहलाएगा कि जब ये लूप्स मुकम्मल होंगी तो ये मेरी गुजारिश है कि इस पर गौर किया जाए और मेहरबानी फरमाई जाए बाकी चुनाव प्राइम मिनिस्टर ये जो कुछ आप कर रहे हैं अपने मुल्क के लिए कर रहे हैं अपने आने वाली नस्लों के लिए कर रहे हैं अपनी सियासत के लिए नहीं कर रहे इलेक्शन जीतने के लिए नहीं कर रहे कौमी मफादात को मद्देनजर रख रक...